मोहम्मद समीम प्लीज़ पिक अप द कॉल। मोहम्मद समीम कोई आपको कॉल कर रहा है, प्लीज़ एक बार कॉल उठाएं और बात करें। मोहम्मद समीम कोई आपको बार बार कॉल कर रहा है, आप पता नहीं कहाँ बिजी हैं। एक बार कॉल उठाएं और बात करें और जानें कौन आपको कॉल कर रहा है। मोहम्मद समीम आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन बज रहा है, प्लीज़ एक बार कॉल उठाकर बात करें। मोहम्मद समीम प्लीज़ पिक अप द कॉल। समीम जी, आपका कॉल बज रहा है, प्लीज़ एक बार कॉल उठाएं और बात करें।